हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ब्रेड सैंडविच बनाने के लिए सबसे पहले हम सैंडविच की चटनी बना लेंगे। एक मिक्सी के जार में 1 कटोरी हरे धनिया का पत्ता, 4 से 5 हरी मिर्चें, 10 से 12 लहसुन की कलियां, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, 1 छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच काला नमक, 1/4 छोटी चम्मच जीरा, 1 चम्मच फूटा हुआ चना, मुट्ठी भर भुनी हुई मूंगफली और 1 नींबू का रस को निचोड़ लेंगे। अब हम इसमें 4 आइस क्यूब डालेंगे। आइस क्यूब डालने से चटनी बिल्कुल हरी बनती है। इसके बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे और हम इसे मिक्सी में पीस लेंगे। चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। सैंडविच बनाने के लिए मैंने ब्रेड को टोस्ट करके रख लिया है। मैंने यहाँ 4 ब्रेड लिया है। ब्रेड के ऊपर सैंडविच की चटनी फैला देंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर पतले स्लाइस में काटे हुए प्याज, टमाटर और गाजर रख देंगे। ऊपर से हरे धनिया की पत्तियों को बारीक काट कर डालेंगे। फिर हम इसके ऊपर एक ब्रेड रख देंगे। तो सैंडविच बनकर तैयार हो गई है। आप इसे स्नैक्स में खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी होती है।